تینوں الہامی مذاہب کے ماننے والوں یعنی مسلمانوں، عیسائیوں اور یہودیوں کے نزدیک مقدس حیثیت اور اہمیت کی حامل بیت المقدس، جسے جدید عبرانی زبان میں بیت حمقدش، عربی زبان میں بیت القدس، الحرم القدسی الشریف یا بیت المقدس کہتے ہیں۔ یہ دراصل نبی اللہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی بنائی ہوئی ایک مسجد تھی جو فلسطین کے شہر یروشلم میں واقع تھی۔ یروشلم اب موجودہ اسرائیل کا حصہ اور اس کا دارالخلافہ بھی ہے۔ دراصل بیت المقدس کو یورپی زبانوں میں یروشلم کہتے ہیں۔ بعد میں بیت المقدس اور یروشلم کے نام کا اطلاق پورے شہر پر کیا جانے لگا۔ یہودی اسے ہیکل سلیمانی یا ٹیمپل آف سلیمان کہتے ہیں اور مسلمان اسی کو مسجد اقصی کہتے ہیں۔ اقصی کے معنی دور کے ہیں، اس لحاظ سے مسجد اقصی کا مطلب ہوا دور کی مسجد۔ مسجد اقصی کسی ایک مخصوص مسجد کا نام نہیں ہے، بلکہ یہ 144,000 اسکوائر میٹرز یا 35 ایکڑ میں پھیلا ہوا ایک کمپاؤنڈ ہے، جس میں مسجد قبلی، جسے مسجد اقصی بھی کہہ دیا جاتا ہے، مسجد مروانی یا مصلی مروانی، مقام براق یا دیوار براق، جسے یہودی دیوار گریہ یا ویلنگ آف وال بھی کہتے ہیں، اور قبۃ الصخرہ یعنی ڈوم آف راک شامل ہے۔ بیت المقدس کی بنیاد حضرت یعقوب علیہ السلام نے ڈالی اور پھر اس کی تعمیر و تجدید حضرت سلیمان علیہ السلام نے، جو کہ حضرت داؤد علیہ السلام کے بیٹے تھے، جنہوں سے کام لیتے ہوئے فرمائی۔ بیت المقدس بے شمار انبیاء کرام علیہ السلام کا مسکن رہا ہے اور کئی انبیاء علیہ السلام کے قبور انور بھی یہاں ہیں۔ یہ نہ صرف بنی اسرائیل کا قبلہ رہا ہے بلکہ مسلمانوں کا بھی کچھ عرصہ تک قبلہ اول یہی تھا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم نے نماز کی فرضیت کے بعد 16 یا 17 مہینوں تک مسجد اقصی کی طرف ہی منہ کر کر نماز ادا فرمائی، یہاں تک کہ بیت اللہ یا کعبہ شریف کو مسلمانوں کا قبلہ بنا دیا گیا، جس کا ذکر سورہ بقرہ کی آیت نمبر 144 میں آیا ہے۔ معراج کی رات آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مسجد اقصی لے جایا گیا تھا، جہاں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تمام انبیاء علیہ السلام کی امامت فرمائی۔ یہ گویا اس بات کا اعلان تھا کہ نبی آخر الزمان اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت کو توحید کے ان دونوں مراکز یعنی بیت اللہ شریف اور بیت المقدس کا متولی بنایا جا رہا ہے۔ اس سفر کا ذکر سورہ بنی اسرائیل کی ابتدا میں آیا ہے۔ بیت المقدس ایک پہاڑی سلسلے پر آباد ہے، انہی پہاڑیوں میں سے ایک پہاڑی کا نام سیہون ہے، جس پر مسجد اقصی اور قبۃ الصخرہ واقع ہے۔ کوہ سیہون ہی کے نام پر یہودیوں کی عالمی تحریک سیہونیت بھی قائم کی گئی تھی۔ تاریخ کے مطابق یروشلم اور بیت المقدس کم از کم 2 مرتبہ مکمل تباہی کا شکار ہو چکا ہے۔ 23 مرتبہ اس کا محاصرہ کیا گیا، 50 سے زائد مرتبہ اس پر حملے ہوئے اور 40 سے زائد دفعہ اس پر مختلف قوموں نے قبضے کیے۔ کم و بیش 1000 قبل مسیح یعنی تقریباً 3000 سال پہلے بیت المقدس کی تعمیر و تجدید ہوئی۔ پھر تقریباً 4 صدیوں تک بیت المقدس بشمول پورے شہر کے مختلف طاقتوں کے حملوں، قبضوں اور لوٹ مار کا شکار رہا، یہاں تک کہ ایک زلزلے کی وجہ سے بھی اسے نقصان پہنچا اور بیت المقدس کی بنیادیں تک کھل گئیں۔
और हैकले सुलेमानी में भी दरारें पड़ गईं, लेकिन ये मुकम्मल तबाही से बचा रहा। इसके बाद 586 कबले मसीह यानी आज से तकरीबन 2600 साल पहले बाबल यानी इराक के बादशाह नबूकदनज़र ने, जिसे बुख्ते नसर भी कहते हैं, बैतुल मक़दस और पूरे यरूशलम शहर को तहस नहस करके तबाह बर्बाद कर डाला। यहाँ तक कि किसी इमारत की दो ईंटें भी सलामत नहीं रहने दी गई। हैकले सुलेमानी को मिसमार करके उसकी बुनियादें तक खोद डाली गई और ताबूते सकीना भी, जिसमें अंबिया अलैहिस्सलाम के तबरुकात थे, ऐसा गायब हुआ कि आज तक पता न चल सका। इस दौरान लाखों यहूदियों को कत्ल किया गया और बुख्ते नसर 1,00,000 मर्दों, औरतों और बच्चों को अपने साथ जानवरों की तरह हाँकता हुआ बाबल यानी इराक ले गया, जहाँ ये लोग कई साल गुलामी की हालत में रहे। बैतुल मक़दस की इस तबाही के अरसे में अल्लाह के नबी हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम का मशहूर वाकया भी पेश आया। उनका जब बैतुल मक़दस से गुजर हुआ तो उसकी वीरानी देखकर ताज्जुब का इजहार किया कि ये दोबारा कभी आबाद होगा। इस पर अल्लाह ने उन्हें 100 साल तक सुला दिया और जब वो दोबारा जिंदा किए गए तो ये देखकर हैरान रह गए कि बैतुल मक़दस फिर आबाद होकर एक बार रौनक शहर बन चुका है। दरअसल बुख्ते नसर के बाद 539 कबले मसीह में शहंशाह फारस साइरस आजम ने बाबल फतह करके बनी इसराइल को फलस्तीन जाने की इजाजत दे दी थी। चुनाचे यहूदियों के काफिले फलस्तीन जाने शुरू हो गए और ये सिलसिला मुद्दतों जारी रहा। 458 कबले मसीह में हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम भी एक जिला वतन गिरोह के साथ यरूशलम पहुंचे और बनी इसराइल की इस्लाह के लिए एक तहरीक भी चलाई, जिसकी वजह से उनके अकायद नजरियात और आमाल अखलाक की इस्लाह होना शुरू हुई। बुख्ते नसर के बैतुल मक़दस तबाह करने के तकरीबन 70 साल बाद बनी इसराइल ने 516 कबले मसीह में हैकले सुलेमानी की दोबारा तामीर फरमाई। 198 कबले मसीह में यूनानी सिपाह सलार एंटियोकस स्वयं ने फलस्तीन पर कब्जा कर लिया, लेकिन 30 साल के अंदर अंदर बनी इसराइल ने दोबारा यूनानियों से आजादी हासिल करके एक आजाद रियासत कायम कर ली, जो मकाबी या मुकाबी सल्तनत के नाम से जानी जाती है। बनी इसराइल के दूसरे दौरे उरूज पर कायम होने वाली ये सल्तनत 170 कबले मसीह से 67 कबले मसीह यानी तकरीबन 103 साल तक कायम रही। इस दौरान फिर से बनी इसराइल में मुशरिकाना अकायद के साथ साथ मुख्तलिफ किस्म की अखलाकी बुराइयां पैदा हो गईं, जिसके नतीजे में बनी इसराइल फिर से आजाब इलाही का शिकार हो गई। आखिरकार उनमें आपस में फूट पड़ गई और उन्होंने खुद ही एक रूमी फातेह पोम्पई को फलस्तीन और यरूशलम आने की दावत दी। चुनाचे 63 कबले मसीह में पोम्पई ने बैतुल मक़दस पर कब्जा करके यहूदियों की आजादी का खात्मा कर दिया। रूमियों ने बैतुल मक़दस और पूरे फलस्तीन पर एक देसी हुकूमत कायम कर दी, जो बिलाखिर 40 ईस्वी में हेरोद नामी एक होशियार यहूदी के कब्जे में आई, जो बाद में उसके बेटे ने संभाली। लेकिन 4 ईस्वी में रूमी कैसर ऑगस्टस ने हेरोद के बेटे को माजून करके फलस्तीन की रियासत अपने गवर्नर के मातहत कर दी। 40 ईस्वी तक यूं ही चलता रहा। इसी अरसे में अल्लाह ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को बनी इसराइल की इस्लाह के लिए मबऊस फरमाया, लेकिन बनी इसराइल ने उनकी शदीद मुखालिफत की और यहाँ तक के रूमी गवर्नर से उनको माज अल्लाह सजाए मौत दिलवाने की नाकाम कोशिश भी की, लेकिन अल्लाह ने अपनी कुदरत कामिला से हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को आसमान पर जिंदा उठा लिया। रोमियों ने 41 ईस्वी में हेरोद आजम के पोते को फलस्तीन और उन तमाम इलाकों का हाकिम बना दिया जिन पर हेरोद आजम कभी हुक्मरान हुआ करता था, लेकिन बाद में रोमियों और यहूदियों के दरमियान कश्मकश शुरू हो गई।
और बिलआखिर 70 ईस्वी में रोमी सल्तनत के मशहूर जर्नैल टाइटस ने यरूशलम फतह करके बैतुल मक़दस से यहूदियों की हकूमत को ख़त्म कर डाला और हैकल सुलेमानी को मुकम्मल तौर पर मिसमार कर डाला, जो आज तक तामीर ना हो सका। हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत मुबारक के वक्त यानी 571 ईस्वी तक इसे मिसमार हुए 500 साल तक का अरसा हो चुका था। 569 साल तक बैतुल मक़दस पर रोमियों का कब्जा रहा। रोमियों ने बाद में दूसरी सदी ईसाइयत इख्तियार कर ली थी, यहाँ तक के 638 या 639 ईस्वी में इस्लाम के दूसरे खलीफा राशिद हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दौर में बैतुल मक़दस ईसाइयों से एक मुआहदे के तहत मुसलमानों के कब्जे में आ गया। बैतुल मक़दस और मुसलमानों के क़िबला अव्वल की फतह 16 हिजरी 637 ईस्वी में अमल में आई और बैतुल मक़दस हजरत अमर बिन आस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की सिपह सालारी में इस्लामी कलमरों में शामिल हुआ। ईसाई फौज मुसलमानों का मुकाबला न कर पाई और उन्होंने हथियार डाल दिए और मुतालबा किया कि खलीफा इस्लाम हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बनफ्से नफीस खुद तशरीफ लाए, मुआहदा लिखें और हम बैतुल मक़दस उनके हवाले कर देंगे। चुनाचे उनकी शर्त के मुताबिक खलीफा इस्लाम हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मदीने से कुछ इस शान से निकले कि आपके कपड़ों में तेवन लगे हुए थे, आपके साथ एक गुलाम था, एक मंजिल तक आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु सवारी करते और दूसरी मंजिल तक गुलाम, जबकि आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ऊंट की मुहार थामे होते। चुनाचे जब आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बैतुल मक़दस में दाखिल हुए, उस वक्त गुलाम ऊंट पर सवार था और आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ऊंट की मुहार पकड़े हुए थे। ये हैरत अंगेज मंजर देखकर ईसाइयों के बड़े पादरी बोल उठे कि हमारी मुकद्दस किताबों में ये लिखा है कि जो शख्स बैतुल मक़दस फतह करेगा वो ऊंट की मुहार पकड़े हुए आएगा। इसके बाद उन्होंने बैतुल मक़दस की कुंजिया हजरत फारूक के आजम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के हवाले कर दी। हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कुब्बतुस सखरा के पास गए, जिसे ईसाइयों ने यहूद दुश्मनी में कूड़ा करकट फेंकने की जगह बना लिया था। आपने खुद अपने हाथों से इस जगह की सफाई की और आपकी इत्तबा में बाकी लोगों ने भी सफाई में हिस्सा लिया। कुब्बतुस सखरा दरअसल एक मुकद्दस चट्टान है जहां हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम बैठकर ज़बूर की तलावत किया करते और यहूदियों का ये भी अकीदा है कि यहीं पर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम की कुर्बानी पेश की थी। यहाँ नाज़रीन मैं ये बताता चलूँ कि यहूदियों के नज़दीक तो कुर्बानी का वाकया जो पेश आया वो हजरत इसहाक के साथ था, लेकिन मुसलमानों का अकीदा यह है कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म से जिस बेटे की कुर्बानी देनी चाहिए वो हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम थे। मुसलमानों के नजदीक भी ये चट्टान बहुत मुकद्दस हैसियत रखता है क्योंकि मेराज की रात सरकारे दो आलम महबूब रब्बुल आलमीन हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसी चट्टान से आसमानों की तरफ सफर करते हैं। कहते हैं कि आसमानों के दरवाजे इस चट्टान के बिल्कुल सीध में है, वल्लाहु आलम। इस चट्टान पर उमवी खलीफा अब्दुल मलिक बिन मरवान ने 685 ईस्वी और 691 ईस्वी के दरमियान सुनहरा गुंबद तामीर करवा दिया था, जिसके बाद इसे कुब्बतुस सखरा यानी चट्टान वाली गुंबद या डोम ऑफ रॉक कहा जाने लगा। ये एक हस्त पहलू यानी 8 अजला या 8 साइड्स वाली इमारत है। इसके 4 दरवाजे हैं जिन तक सीढ़ियों के जरिए पहुंचा जाता है। अंदरूनी हिस्सा 3 हम मरकज दालानों में मुनकसिम है जिनके सुतून संगे मरमर के हैं।
इसके वस्त्र में सखरा यानी चट्टान है, जिसके नीचे एक गार है जिसमें 70 आदमी समा सकते हैं। सखरा की गिर्द सुतूनों का हलका इसे बाकी हिस्सों से जुदा करता है कि इमारत फन्ने तामीर का एक अजीम शाहकार है। हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने बैतुल मक़द्दस से रवानगी के वक्त कुब्बतुस सखरा और बुराक बांधने की जगह के करीब मस्जिद तामीर करने का हुक्म दिया, जो बाद में मस्जिद अक्सा के अहाते में होने की वजह से मस्जिद अक्सा ही के नाम से मशहूर हो गई। 693 ईस्वी में उमवी खलीफा ने मस्जिद अक्सा की तामीर शुरू कराई, जो बाद में उनके बेटे खलीफा वलीद के दौर में 705 ईस्वी में मुकम्मल हुई। नाज़रीन, अभी हमने बुराक बांधने की जगह का जिक्र किया था। बुराक बांधने की जगह को दीवार गिरगा भी कहते हैं, जहां यहूदी आकर रोते हैं और अपनी इबादत बजा लाते हैं और अपनी दुआएं पर्चियों में लिखकर दीवार गिरिया की दीवारों की दरारों में डाल देते हैं। उनके अकीदे के मुताबिक ये दीवार हैकल सुलेमानी की बाकी बच जाने वाली दीवार है, लेकिन यहूदियों का ऐसा कहना तारीखी हकीकत के बिल्कुल ही बरअक्स है, क्योंकि हकीकतन ये दीवार उस माबद का हिस्सा नहीं है जिसे अल्लाह के नबी हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने तामीर करवाया था, बल्कि वो मुकद्दस इमारत तो बुख्ते नसर के हमले में मुकम्मल तबाह हो चुकी थी। अलबत्ता ये बात के किसी दौर में तामीर शुदा इमारत का हिस्सा हो सकता है। दीवारें गिरिया एक जमाने तक मलबे और कूड़ा करकट में दबी हुई थी, यहाँ तक कि लोगों को उसका नामो निशान तक नहीं मालूम रहा। 16वीं सदी ईस्वी में खिलाफत उस्मानिया के सुल्तान सलीम उस्मानी को इत्तफाकन इसके वजूद का इल्म हुआ तो इसको साफ कराकर यहूदियों को इसकी जियारत करने की इजाजत दे दी। किसी ने क्या खूब कहा है कि बुरे और बदखसलत के साथ नेकी करना ऐसे ही है जैसे नेकों के साथ बुराई करना। बहरहाल 648 ईस्वी से लेकर 1099 ईस्वी यानी तकरीबन 4.5 सदियों से ज्यादा अरसे तक बैतुल मक़द्दस मुसलमानों के पास रहा। फिर 15 जुलाई 1099 ईस्वी में ईसाइयों ने पहली सलेबी जंग छेड़ दी, जिसके नतीजे में बैतुल मक़द्दस ईसाइयों के कब्जे में चला गया। उन्होंने कुब्बतुस सखरा को चर्च और मस्जिद अक्सा को अस्तबल में तब्दील कर दिया और उन पर सलेबें नस्ब कर दी। यूं 88 साल बैतुल मक़द्दस पर ईसाइयों का कब्जा रहा, यहाँ तक के मर्दे मुजाहिद हजरत सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने 12 अक्टूबर 1187 ईस्वी में बैतुल मक़द्दस को फिर आजाद करा लिया। इसके बाद 730 साल तक बैतुल मक़द्दस पर मुसलमानों की हुकूमत कायम रही। यूं कुल मिलाकर कमोबेश 1200 साल तक बैतुल मक़द्दस पर मुसलमानों की हुकूमत कायम रही। और फिर पहली जंग अजीम के दौरान 17 सितंबर 1917 में अंग्रेजों ने बैतुल मक़द्दस पर कब्जा कर लिया और एक साजिश के तहत यहूदियों को यहाँ लाकर बसाना शुरू कर दिया। उस वक्त मुसलमानों की आखिरी खिलाफत खिलाफत उस्मानिया कायम थी, जिसे साजिश के तहत पहले कमजोर किया गया यहाँ तक के उसका खात्मा हो गया। नवंबर 1947 में अक्वाम मुत्तहिदा UNO की जनरल असेंबली ने फलस्तीन को, जिसमें बैतुल मक़द्दस और यरूशलेम भी शामिल था, अरबों और यहूदियों में तकसीम कर दिया। और फिर 14 मई 1948 में यहूदियों ने इसराइल के कयाम का ऐलान कर दिया, जिसके बाद में अरब इसराइल जंग छिड़ गई। इस जंग के नतीजे में इसराइल असलह और ताकत की जोर पर फलस्तीन के 78% हिस्से में काबिज हो गया, लेकिन बैतुल मक़द्दस उर्दन के कब्जे में आ गया,
تاہم تیسری عرب اسرائیل جنگ جو 1967 میں لڑی گئی کے نتیجے میں بیت المقدس اور مسجد اقصی بھی یہودیوں اور اسرائیل کے قبضے میں آ گیا، اور یوں آج تک مسلمانوں کا قبلہ اول مسجد اقصی اور بیت المقدس یہودیوں کے قبضے میں ہے، اور اپنی آزادی کے لیے کسی صلاح الدین ایوبی جیسے عظیم مرد مجاہد اور مسلمان فاتح کا منتظر ہے۔ طلع البدر علینا من ثنیات الوداع، وجب الشکر علینا ما دعا للہ دعا۔